Good morning, children. Today we will start our new chapter, chapter 4, Somebody's Mother. This is a poem written by Mary D'O'Brien, and this poem is about an old woman. Now let's start. The woman was old and ragged and grey and bent with the chill of winter's day. The street was wet with the recent snow and the woman's feet were aged and slow. The woman was old and ragged, बूढ़ी थी, ragged यानी फटे कपड़े पहने थे, and grey यानी कि सैड थी, and bent with the chill of winter's day, सर्दियों का मौसम था जिसकी वजह से ज़्यादा सर्दी की वजह से उसकी जो कमर थी, जो उसका शरीर था वो झुक गया था, वो सीधी खड़ी नहीं हो पा रही थी. द स्ट्रीट वॉज वेट, क्योंकि रिसेंट स्नो अभी अभी बर्फ़ पड़ी थी जिसकी वजह से जो स्ट्रीट थी वो रोड थी वो गीली थी. एंड द वुमन्स फीट वर एज एंड स्लो, और जो लेडी थी वो बहुत बूढ़ी थी जिसकी वजह से वो धीरे धीरे चल रही थी, या उसको लग रहा था कि कहीं वह गिर न जाए. सी स्टूड एट द क्रॉसिंग एंड वेटेड लॉन्ग alone and cared for imminent throng of human being who passed by her, nor heeded the glance of her anxious eye. वह क्रॉसिंग एंड जो रोड क्रॉस करने के लिए बहुत देर तक वहाँ खड़ी रही, अकेली, अनकेयर्ड, कोई उसके साथ नहीं था, और भीड़ के बीच में अ ह्यूमन बीइंग, जो भी लोग वहाँ से गुजर रहे थे, जो भी लोग वहाँ से पास कर रहे थे रोड को, किसी ने भी उसको नहीं देखा या उसकी चिंतित आंखों को, बूढ़ी आंखों को नहीं देखा. डाउन द स्ट्रीट विद लाफ्टर एंड शाउट, ग्लैड इन द फ्रीडम ऑफ स्कूल लेट आउट, और शोर मचाते खुश होते बच्चे जो कि स्कूल छोटा था उनका, फ्रीडम, आज़ादी, खुशी मनाते हुए आ रहे थे. जस्ट लाइक फ्लॉक ऑफ शीप, यानी भेड़ के जैसे भेड़ झुंड में आते हैं उसी तरह. हेलिंग द स्नो पाइल्ड वाइट एंड डीप, उस सफ़ेद बर्फ़ के ढेर का अभिवादन या खुशी मनाते हुए जो कि बर्फ़ पड़ी थी. पास द वुमन सो ओल्ड एंड ग्रे, उस लेडी के पास से, वुमन के पास से गुजर रहे थे. हैसन द चिल्ड्रन ऑन देयर वे, जो कि वहाँ रास्ते से बूढ़ी औरत के पास से गुजर रहे थे. नॉर ऑफर्ड अ हेल्पिंग हैंड टू हर, सो मीक, सो टिमिड, आफ्रेड टू स्टेड, और जो किसी ने भी उसको, जो वहाँ से गुजर रहे थे बच्चे, किसी ने भी उसकी हेल्प नहीं की. वह बहुत ज़्यादा कमज़ोर थी और चलने से डर रही थी. लेस्ट द कैरेज फील्ड्स ऑन द हॉर्स फीट शुड क्राउड हर डाउन इन द स्लिपरी स्ट्रीट, उसने सोचा कि शायद जो घोड़ा गाड़ी और कार उसे कुचल के आगे निकल जाएगी, क्योंकि रोड जो था वो बहुत ज़्यादा स्लिपरी था, यानी चिकना था. एट लास्ट केम वन ऑफ द मैरी ट्रूप, द गेस्ट लेडी ऑफ ऑल द ग्रुप, आखिर में वहाँ बच्चों का एक आखिरी ग्रुप आया जो कि बहुत ही जॉली था, और उस ग्रुप का बहुत खुश बच्चा वहाँ रुका. He paused beside her and whispered low, I'll help you cross if you wish to go. वह रुका और उसने पूछा कि मैं आपकी मदद करूँगा अगर आप रोड क्रॉस करना चाहती हैं तो. Her aged hand on his strong arm she placed, and so without hurt or harm he guided the trembling feet along, proud that his own were firm and strong. उस बूढ़ी औरत ने अपने एज्ड हैंड को, बूढ़े हाथों को उसके स्ट्रॉन्ग हाथों में दे दिया, और बहुत ध्यान से वो उसको रोड क्रॉस करने में मदद कर रहा था ताकि उसे कोई चोट नहीं पहुँचे, जो खुद के ऊपर बहुत गर्व महसूस कर रहा था. देन बैक अगेन टू हिज फ्रेंड्स ही वैन, हिज यंग हार्ट हैप्पी एंड वेल कंटेंट. जब वह वह वापस अपने दोस्तों के पास गया, उसका दिल खुशी और संतोष से भरा था क्योंकि उसने किसी की मदद की थी. शी समबडीज मदर बॉयज, यू नो, फॉर ऑल शी एज एंड पुअर एंड स्लो, एंड आई होप सम फेलो विल लैंड अ हैंड टू हेल्प माई मदर, यू अंडरस्टैंड.
if ever she poor and old and grey when her own dear boy is far away. लड़के ने अपने दोस्तों से कहा, क्या तुम जानते हो ऑल शी इज एंड पुअर एंड स्लो, कि वह भी किसी की मदर है और बहुत बूढ़ी गरीब और असहाय लग रही थी। उसने कहा कि ऐसा समय भी आएगा जब उसकी मदर भी बूढ़ी होगी और वह शायद उस समय वहाँ न हो, लेकिन उसे एक विश्वास था कि जैसे आज मैंने किसी की मदद की है, किसी की मदर की मदद की है, वैसे ही कोई उसकी मदर की हेल्प भी करेगा। And somebody's mother bowed low her head in her home that night. और उस रात किसी की मदर ने सर झुकाया, ये सर झुका के बैठ गए। प्रेयर एंड द प्रेयर सी सेड वॉज, और जो प्रार्थना उसने की वह थी, गॉड बी काइंड टू द नोबल बॉय हु इज समबडी सन एंड प्राइड एंड जॉय, कि हे भगवान, वो भी किसी का बच्चा है, जब भी उसे किसी हेल्प की ज़रूरत हो तो आप उसकी हेल्प करना। सो फ्रेंड्स, इन दिस पोएम द पोइट describe a old woman and a kind boy who helped somebody's mother.